हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग को मिनी ब्लॉग। आज हम दोबारा जा रहे कॉलेज में। तो लेट्स बिगिन, शुरू करते हैं ब्लॉग बकवास के। तो भाई हम जा रहे थे कॉलेज दोबारा से। हमारी क्लासेस चल रही हैं, सेमेस्टर सेकंड चल रहा है हमारा। तो आपको बताओ गाइस क्या हाल चाल है। आज हमने बहुत ही वक़्त थी तारी भाई साहब। हम गए कॉलेज, ये मेरे दोस्त यार, मैंने उनसे हाय हेलो करा और हम जा रहे थे लोग को हाय बोलो, हाय करवाए, हाय ये दफा तो क्या बोले, ये हम कॉलेज पहुंच गए हैं। उसके बाद क्लासेस वगैरह ख़त्म हो गई थी तो हम हॉस्टल चले गए। हॉस्टल जाके मेरे दोस्त फ़ोन चला रहा था और ये बंदा भाई साहब पता नहीं गाड़ी क्या रहा था। और हमने यहाँ पे एक गाड़ी वाले से लिफ्ट मांगी, उसके बाद एक ट्रैक्टर से लिफ्ट मांगी फिर जाके हम कहीं गए हैं। तो ऐसी मिनी ब्लॉग देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे हम रील बना रहे थे एक महादेव जी की। तो हम अपने दोस्तों को बाय बाय बोलते हैं।